कई टेढ़ी राहें भी निकलती हैं, और अगर वो चाहता
तो तुम सब ही को हिदायत फरमा देता। वही है जिसने तुम्हारे लिए आसमान की जानिब से पानी उतारा, उसमें से कुछ पीने का है और उसी में से कुछ शजरकारी का है, जिससे नबातात, सब्जे और चरागाहें उगती हैं, जिनमें तुम अपने मवेशी चराते हो। उसी पानी से तुम्हारे लिए खेत और जैतून और खजूर और अंगूर और हर किस्म के फल और मेवे उगाता है, बेशक इसमें गौर और फिक्र करने वाले लोगों के लिए निशानी है। तुम्हारे लिए रात और दिन को और सूरज और चांद को मुसख्खर कर दिया, और तमाम सितारे भी उसी की तदबीर से निजाम के पाबंद हैं, बेशक इसमें अक्ल रखने वाले लोगों के लिए निशानियां हैं। और मादनियात वगैरह में से बकिया जो कुछ भी उसने तुम्हारे लिए जमीन में पैदा फरमाया है, जिनके रंग यानी जिन्सें, नौएं, किस्में, खवास और मुनाफे अलग अलग हैं, सब तुम्हारे लिए मुसख्खर हैं, बेशक इसमें नसीहत कबूल करने वाले लोगों के लिए निशानी है। और वही है जिसने फजाओं बर के अलावा बहर यानी दरियाओं और समंदरों को भी मुसख्खर फरमा दिया, ताकि तुम उसमें से ताजा और पसंदीदा गोश्त खाओ और तुम उसमें से मोती वगैरह निकालो जिन्हें तुम जेबाइश के लिए पहनते हो। और ऐ इंसान, तू कश्तियों और जहाजों को देखता है जो दरियाओं और समंदरों का पानी चीरते हुए उसमें चले जाते हैं, और ये सब कुछ इसलिए किया ताकि तुम दूर दूर तक उसका फज़ल यानी रिज़्क तलाश करो, और ये कि तुम शुक्र गुजार बन जाओ। और उसी ने जमीन में मुख्तलिफ मादों को बाहम मिलाकर भारी पहाड़ बना दिए, ताकि ऐसा ना हो कि कहीं वो अपने मदार में हरकत करते हुए तुम्हें लेकर कांपने लगे, और नहरें और कुदरती रास्ते भी बनाए ताकि तुम मंजिलों तक पहुंचने के लिए राह पा सको। और दिन को राह तलाश करने के लिए अलामतें बनाई, और रात को लोग सितारों के जरिए भी राह पाते हैं। क्या वो खालिक जो इतना कुछ पैदा फरमाए उसके मिसल हो सकता है जो कुछ भी पैदा न कर सके? क्या तुम लोग नसीहत कबूल नहीं करते? और अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो तो उन्हें पूरा शुमार न कर सकोगे, बेशक अल्लाह बड़ा बख्शने वाला निहायत मेहरबान है। वल्लाहु यालम मा तुसिरून व मा तुअलिनून। और अल्लाह जानता है जो कुछ तुम छुपाते हो और जो कुछ तुम जाहिर करते हो।
اور یہ مشرک لوگ جن بتوں کو اللہ کے سوا پوجتے ہیں وہ کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے بلکہ وہ خود پیدا کیے گئے ہیں. اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون. وہ مردے ہیں زندہ نہیں اور انہیں اتنا بھی شعور نہیں کہ لوگ کب اٹھائے جائیں گے. الہکم الہ واحد فالذین لا یؤمنون بالآخرت قلوبهم منکرۃ وهم مستکبرون. تمہارا معبود معبود یکتا ہے بس جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے دل منکر ہیں اور وہ سرکش و متکبر ہیں. لا جرم ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون انہ لا یحب المستکبرین. یہ بات حق کو ثابت ہے کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ وہ چھپاتے ہیں اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں, بے شک وہ سرکشوں متکبروں کو پسند نہیں کرتا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ تمہارے رب نے کیا نازل فرمایا ہے تو وہ کہتے ہیں اگلی قوموں کے جھوٹے قصے اتارے ہیں. لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ أَلَا سَاءَ مَا يَزِرُونَ. یہ سب کچھ اس لیے کہہ رہے ہیں تاکہ روز قیامت وہ اپنے اعمال بد کے پورے پورے بوجھ اٹھائیں اور کچھ بوجھ ان لوگوں کے بھی اٹھائیں جنہیں اپنی جہالت کے ذریعے گمراہ کیے جا رہے ہیں. جان لو بہت برا بوجھ ہے جو یہ اٹھا رہے ہیں. قد مکر الذین من قبلهم فأتى اللہ بنیانہم من القواعد فخر علیہم السقف من فوقہم وأتاهم العذاب من حیث لا یشعرون. بے شک ان لوگوں نے بھی فریب کیا جو ان سے پہلے تھے تو اللہ نے ان کے مکر و فریب کی عمارت کو بنیادوں سے اکھاڑ دیا تو ان کے اوپر سے ان پر چھت گر پڑی اور ان پر اس طرف سے عذاب آ پہنچا جس کا انہیں کچھ خیال بھی نہ تھا. پھر وہ انہیں قیامت کے دن رسوا کرے گا اور ارشاد فرمائے گا میرے وہ شریک کہاں ہیں جن کے حق میں تم مومنوں سے جھگڑا کرتے تھے. وہ لوگ جنہیں علم دیا گیا ہے کہیں گے بے شک آج کافروں پر ہر قسم کی رسوائی اور بربادی ہے. الذین تتوفاهم الملائکة ظالمی انفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى ان اللہ علیم بما كنتم تعملون. جن کی روحیں فرشتے اس حال میں قبض کرتے ہیں کہ وہ اپنی جانوں پر بدستور ظلم کیے جا رہے ہوں سو وہ روز قیامت اطاعت و فرما برداری کا اظہار کریں گے اور کہیں گے ہم دنیا میں کوئی برائی نہیں کیا کرتے تھے, کیوں نہیں بے شک اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ تم کیا کرتے تھے. بس تم دوزخ کے دروازوں سے داخل ہو جاؤ, تم اس میں ہمیشہ رہنے والے ہو سو تکبر کرنے والوں کا کیا ہی برا ٹھکانہ ہے.
سے کہا جائے کہ تمہارے رب نے کیا نازل فرمایا ہے، وہ کہتے ہیں دنیا و آخرت کی بھلائی اتاری ہے، ان لوگوں کے لیے جو نیکی کرتے رہے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے اور آخرت کا گھر تو ضرور ہی بہتر ہے اور پرہیزگاروں کا گھر کیا ہی خوب ہے۔ جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين۔ سدا بہار باغات ہیں جن میں وہ داخل ہوں گے، جن کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی، ان میں ان کے لیے جو کچھ وہ چاہیں گے میسر ہوگا، اس طرح اللہ پرہیزگاروں کو صلہ عطا فرماتا ہے۔ الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون۔ جن کی روحیں فرشتے اس حال میں قبض کرتے ہیں کہ وہ نیکی و طاعت کے باعث پاکیزہ اور خوش و خرم ہوں، ان سے فرشتے قبض روح کے وقت ہی کہہ دیتے ہیں تم پر سلامتی ہو، تم جنت میں داخل ہو جاؤ ان اعمال صالحہ کے باعث جو تم کیا کرتے تھے۔ هل ينظرون الا ان تأتيهم الملائكة او يأتي امر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا انفسهم يظلمون۔ یہ اور کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں سوائے کس کے کہ ان کے پاس فرشتے آ جائیں یا آپ کے رب کا حکم عذاب آ پہنچے، یہی کچھ ان لوگوں نے بھی کیا تھا جو ان سے پہلے تھے اور اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا تھا لیکن وہ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کیا کرتے تھے۔ فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ۔ سو جو اعمال انہوں نے کیے تھے انہی کی سزائیں ان کو پہنچیں اور اسی عذاب نے انہیں آ گھیرا جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے۔ وَقَالَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا لَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا عَبَدْنَا مِن دُونِهِ مِن شَيْءٍ نَحْنُ آبَاؤُنَا وَلَا حَرَّمْنَا مِن دُونِهِ مِن شَيْءٍ كَذَلِكَ فَعَلَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَهَلْ عَلَى الرُّسُلِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔ اور مشرک لوگ کہتے ہیں اگر اللہ چاہتا تو ہم اس کے سوا کسی بھی چیز کی پرستش نہ کرتے، نہ ہی ہم اور نہ ہمارے باپ دادا، اور نہ ہم اس کے حکم کے بغیر کسی چیز کو حرام قرار دیتے، یہی کچھ ان لوگوں نے بھی کیا تھا جو ان سے پہلے تھے، تو کیا رسولوں کے ذمے اللہ کے پیغام اور احکام واضح طور پر پہنچا دینے کے علاوہ بھی کچھ ہے؟ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ۔ اور بے شک ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا کہ لوگوں تم اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت یعنی شیطان اور بتوں کی اطاعت و پرستش سے اجتناب کرو، سو ان میں بعض وہ ہوئے جنہیں اللہ نے ہدایت فرما دی اور ان میں بعض وہ ہوئے جن پر گمراہی ٹھیک ثابت ہوئی، سو تم لوگ زمین میں سیر و سیاحت کرو اور دیکھو کہ جھٹلانے والوں کا کیا انجام ہوا۔
अगर आप उनके हिदायत पर आ जाने की शदीद तलब रखते हैं तो आप अपनी तबीयत मुताहरा पर इस कदर बोझ न लाएं। बेशक अल्लाह जिसे गुमराह ठहरा देता है उसे हिदायत नहीं फरमाता और उनके लिए कोई मददगार नहीं होता। और ये लोग बड़ी शद्दोमत से अल्लाह की कसमें खाते हैं कि जो मर जाए अल्लाह उसे दोबारा नहीं उठाएगा। क्यों नहीं, उसके जिम्मे करम पर सच्चा वादा है, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। मुर्दों का उठाया जाना इसलिए है ताकि उनके लिए वो हक बात वाजिह कर दे जिसमें वो लोग इख्तिलाफ करते हैं, और ये कि काफिर लोग जान लें कि हकीकत में वही झूठे हैं। हमारा फरमान तो किसी चीज के लिए सिर्फ इसी कदर होता है कि जब हम उसको वजूद में लाने का इरादा करते हैं तो हम उसे फरमाते हैं हो जा, बस वो हो जाती है। हिजरत की उसके बाद कि उन पर तरह तरह के जुल्म तोड़े गए तो हम जरूर उन्हें दुनिया ही में बेहतर ठिकाना देंगे और आखिरत का अजर तो यकीनन बहुत बड़ा है। काश वो इस राज को जानते होते। जिन लोगों ने सब्र किया और अपने रब पर तवक्कुल किए रखते हैं। वमा अरसलना मिन क़ब्लिक इल्ला रिजालन नूही इलैहिम फसअलू अहलज़्ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून बिलबय्यिनाति वज़्ज़ुबर वअनज़लना इलैका ज़िक्र लितुबय्यिन लिन्नासि मा नुज़िला इलैहिम वलअल्लहुम यतफक्करून। और हमने आपसे पहले भी मर्दों ही को रसूल बनाकर भेजा जिनकी तरफ हम वही भेजते थे, सो तुम अहले जिक्र से पूछ लिया करो अगर तुम्हें खुद कुछ मालूम ना हो। उन्हें भी वाज़ेह दलाइल और किताबों के साथ भेजा था, और ए नबी मुकर्रम हमने आपकी तरफ जिक्र अजीम कुरान नाजिल फरमाया है ताकि आप लोगों के लिए वो पैगाम और अहकाम खूब वाज़ेह कर दे जो उनकी तरफ उतारे गए हैं, और ताकि वो गौर और फिक्र करें। बुरे मकरो फरेब करने वाले लोग इस बात से बेखौफ हो गए हैं कि अल्लाह उन्हें जमीन में धसा दे या किसी ऐसी जगह से उन पर अजाब भेज दे जिसका उन्हें कोई ख्याल भी ना हो, या उनकी नकलो हरकत सफर और शगले तिजारत के दौरान ही उन्हें पकड़ ले, सो वो अल्लाह को आजिज नहीं कर सकते। या उन्हें उनके खौफ जदा होने पर पकड़ ले तो बेशक तुम्हारा रब बड़ा शफीक निहायत मेहरबान है। أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى مَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ
يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا سجدا لله وهم داخرون. کیا انہوں نے ان سایہ دار چیزوں کی طرف نہیں دیکھا جو اللہ نے پیدا فرمائی ہیں کہ ان کے سائے دائیں اور بائیں اطراف سے اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہوئے پھرتے رہتے ہیں اور وہ در حقیقت طاعت و عاجزی کا اظہار کرتے ہیں. وللہ یسجد ما فی السماوات وما فی الارض من دابت آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے جملہ جاندار اور فرشتے اللہ ہی کو سجدہ کرتے ہیں اور وہ ذرا بھی غرور و تکبر نہیں کرتے. یخافون ربهم من فوقهم ویفعلون ما یؤمرون. وہ اپنے رب سے جو ان کے اوپر ہے ڈرتے رہتے ہیں اور جو حکم انہیں دیا جاتا ہے اسے بجا لاتے ہیں. وقال اللہ لا تتخذوا الہین اثنین انما هو الہ واحد فإیای فرہبون. اور اللہ نے فرمایا ہے تم دو معبود مت بناؤ بے شک وہی اللہ معبود یکتا ہے اور تم مجھ ہی سے ڈرتے رہو. وَلَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَهُ الدِّينُ أفغير الله تتقون. اور جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اسی کا ہے اور سب کے لیے اسی کی فرما برداری واجب ہے تو کیا تم غیر از خدا کسی سے ڈرتے ہو؟ وما بكم من نعمت فمن اللہ ثم اذا مسكم الضر فإليه تجأرون. تمہیں جو نعمت بھی حاصل ہے سو وہ اللہ ہی کی جانب سے ہے پھر جب تمہیں تکلیف پہنچتی ہے تو تم اسی کے آگے گریا و زاری کرتے ہو. ثم اذا کشف الضر عنکم اذا فریق منکم بربهم یشرکون. پھر جب اللہ اس تکلیف کو تم سے دور فرما دیتا ہے تو تم میں سے ایک گروہ اس وقت اپنے رب سے شرک کرنے لگتا ہے. لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ فَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ. یہ کفر و شرک اس لیے تاکہ وہ ان نعمتوں کی ناشکری کریں جو ہم نے انہیں عطا کر رکھی ہیں. پس اے مشرکو چند روزہ فائدہ اٹھا لو پھر تم ان قریب اپنے انجام کو جان لو گے. وَيَجْعَلُونَ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ نَصِيبًا مِّمَّا رَزَقْنَاهُمْ فَاللَّهِ لَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَفْتَرُونَ. اور یہ ان بتوں کے لیے جن کی حقیقت کو وہ خود بھی نہیں جانتے اس رزق میں سے حصہ مقرر کرتے ہیں جو ہم نے انہیں عطا کر رکھا ہے. اللہ کی قسم تم سے اس بہتان کی نسبت ضرور پوچھ گچھ کی جائے گی جو تم باندھا کرتے ہو. وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتِ سُبْحَانَهُ وَلَهُمْ مَا يَشْتَهُونَ. اور یہ کفار و مشرکین اللہ کے لیے بیٹیاں مقرر کرتے ہیں وہ اس سے پاک ہے اور اپنے لیے وہ کچھ یعنی بیٹے جن کی وہ خواہش کرتے ہیں. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. اور جب ان میں سے کسی کو لڑکی کی پیدائش کی خبر سنائی جاتی ہے تو اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے اور وہ غصے سے بھر جاتا ہے. يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِن سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ أَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ سے چھپا پھرتا ہے بزوں میں خویش
इस बुरी खबर की वजह से जो उसे सुनाई गई है, अब ये सोचने लगता है कि आया इसे जिल्लत और रुसवाई के साथ जिंदा रखे या इसे मिट्टी में दबा दे, यानी जिंदा दरगोर कर दे। खबरदार, कितना बुरा फैसला है जो वो करते हैं। उन लोगों की जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते, ये निहायत बुरी सिफत है और बुलंद तर सिफत अल्लाह ही की है और वो गालिब हिकमत वाला है। उनके जुल्म के इवज फौरन पकड़ लिया करता तो इस जमीन पर किसी जानदार को न छोड़ता, लेकिन वो उन्हें मुकर्ररा मियाद तक मोहलत देता है। फिर जब उनका मुकर्रर वक्त आ पहुंचता है तो वो ना एक घड़ी पीछे हो सकते हैं और ना आगे बढ़ सकते हैं। और वो अल्लाह के लिए वो कुछ मुकर्रर करते हैं जो अपने लिए नापसंद करते हैं, और उनकी जुबानें झूठ बोलती हैं कि उनके लिए भलाई है। हरगिज नहीं, हकीकत ये है कि उनके लिए दोजख है और ये दोजख में सबसे पहले भेजे जाएंगे और उसमें हमेशा के लिए छोड़ दिए जाएंगे। अल्लाह की कसम, यकीनन हमने आपसे पहले भी बहुत सी उम्मतों की तरफ रसूल भेजे तो शैतान ने उन उम्मतों के लिए उनके बुरे आमाल आरास्ता और खुशनुमा कर दिखाए, सो वही शैतान आज उनका दोस्त है और उनके लिए दर्दनाक عذاب ہے۔ وما انزلنا عليك الكتاب الا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون۔ اور ہم نے آپ کی طرف کتاب نہیں اتاری مگر اس لیے کہ آپ ان پر وہ امور واضح کر دیں جن میں وہ اختلاف کرتے ہیں، اور اس لیے کہ یہ کتاب ہدایت اور رحمت ہے اس قوم کے لیے جو ایمان دے آئی ہے۔ واللہ انزل من السماء ماء فأحیا به الارض بعد موتها ان فی ذلك لآیة لقوم یسمعون۔ اور اللہ نے آسمان کی جانب سے پانی اتارا اور اس کے ذریعے زمین کو اس کے مردہ یعنی بنجر ہونے کے بعد زندہ یعنی سرسبز و شاداب کر دیا، بے شک اس میں نصیحت سننے والوں کے لیے نشانی ہے۔ وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ مِن بَيْنِ صَلْصٍ وَدَمٍ لَّبَنًا خَالِصًا للشاربين۔ اور بے شک تمہارے لیے مویشیوں میں بھی مقام غور ہے، ہم ان کے جسموں کے اندر کی اس چیز سے جو آتوں کے بعض مشمولات اور خون کے اختلاط سے وجود میں آتی ہے خالص دودھ نکال کر تمہیں پلاتے ہیں جو پینے والوں کے لیے فرحت بخش ہوتا ہے۔ ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون۔ اور کھجور اور انگور کے پھلوں سے تم شکر اور دیگر عمدہ غذائیں بناتے ہو،
बेशक इसमें अहले अक्ल के लिए निशानी है। और आपके रब ने शहद की मक्खी के दिल में ख्याल डाल दिया कि तू बाज पहाड़ों में अपने घर बना और बाज दरख्तों में और बाज छप्परों में भी जिन्हें लोग छत की तरह ऊंचा बनाते हैं। बस तू हर किस्म के फलों से रस चूसा कर फिर अपने रब के सुझाए हुए रास्तों पर जो उन फलों और फूलों तक जाते हैं जिनसे तूने रस चूसना है दूसरी मक्खियों के लिए भी आसानी फराहम करते हुए चला कर उनके शिकमों से एक पीने की चीज निकलती है वो शहद है जिसके रंग जुदागाना होते हैं उसमें लोगों के लिए शफा है बेशक इसमें गौर व फिक्र करने वालों के लिए निशानी है। वल्लाहु खलकुकुम थुम्मा यतवफाकुम व मिनकुम मन युरद इला अर्दिल उम्र लिकै ला यअलम बअद इल्मिन शैआ इन्नल्लाहा अलीमुन कदीर। और अल्लाह ने तुम्हें पैदा फरमाया है फिर वो तुम्हें वफात देता यानी तुम्हारी रूह कब्ज करता है और तुम में से किसी को नाकस तरीन उम्र बुढ़ापे की तरफ फेर दिया जाता है ताकि जिंदगी में बहुत कुछ जान लेने के बाद अब कुछ भी न जाने यानी इंसान मरने से पहले अपनी बेबसियों कम मायगी का मंजर भी देख ले बेशक अल्लाह खूब जानने वाला बड़ी कुदरत वाला है। के दरजात में फजीलत दी है ताकि वो तुम्हें हुक्म इंफाक के जरिए आजमाए मगर जिन लोगों को फजीलत दी गई है वो अपनी दौलत के कुछ हिस्से को भी अपने जेरे दस्त लोगों पर नहीं लौटाते यानी खर्च नहीं करते हालांकि वो सब इसमें बुनियादी जरूरियात की हद तक बराबर हैं तो क्या वो अल्लाह की नेमतों का इनकार करते हैं। وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون اور اللہ نے تم ہی میں سے تمہارے لیے جوڑے پیدا فرمائے اور تمہارے جوڑوں یعنی بیویوں سے تمہارے لیے بیٹے اور پوتے نواسے پیدا فرمائے اور تمہیں پاکیزہ رزق عطا فرمایا تو کیا پھر بھی وہ حق کو چھوڑ کر باطل پر ایمان رکھتے ہیں اور اللہ کی نعمت سے وہ ناشکری کرتے ہیں وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَمْلِكُ لَهُمْ رِزْقًا مِنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ شَيْئًا وَلَا يَسْتَطِيعُونَ اور اللہ کے سوا ان بتوں کی پرستش کرتے ہیں جو آسمانوں اور زمین میں سے ان کے لیے کسی قدر رزق دینے کے بھی مالک نہیں ہیں اور نہ ہی کچھ قدرت رکھتے ہیں فلا تضربوا للہ الامثال ان اللہ یعلم وانتم لا تعلمون بس تم اللہ کے لیے مثل نہ ٹھہرایا کرو بے شک اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے ضرب اللہ مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو
कि एक गुलाम है जो किसी की मिल्कियत में है, खुद किसी चीज पर कुदरत नहीं रखता, और दूसरा वो शख्स है जिसे हमने अपनी तरफ से उम्दा रोजी अता फरमाई है, सो वो उसमें से पोशीदा और जाहिर खर्च करता है, क्या वो बराबर हो सकते हैं? सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं, बल्कि उनमें से अक्सर बुनियादी हकीकत को भी नहीं जानते। और अल्लाह ने दो ऐसे आदमियों की मिसाल बयान फरमाई है जिनमें से एक गूंगा है, वो किसी चीज पर कुदरत नहीं रखता और वो अपने मालिक पर बोझ है, वो मालिक उसे जिधर भी भेजता है कोई भलाई लेकर नहीं आता, क्या वो गूंगा और दूसरा वो शख्स जो इस मनसब का हामिल है कि लोगों को अदल व इंसाफ का हुक्म देता है और वो खुद भी सीधी राह पर गामजन है, दोनों बराबर हो सकते हैं? और आसमानों और जमीन का सब गैब अल्लाह ही के लिए है, और कयामत के बपा होने का वाकया इस कदर तेजी से होगा जैसे आग का झपकना या इससे भी तेज दर, बेशक अल्लाह हर चीज पर बड़ा कादिर है। और अल्लाह ने तुम्हें तुम्हारी माओं के पेट से इस हालत में बाहर निकाला कि तुम कुछ ना जानते थे, और उसने तुम्हारे लिए कान और आंखें और दिल बनाए ताकि तुम शुक्र बजा लाओ। क्या उन्होंने परिंदों को नहीं देखा जो आसमान की हवा में कानून हरकतों परवाज के पाबंद होकर उड़ते रहते हैं? उन्हें अल्लाह के कानून के सिवा कोई चीज थामे हुए नहीं है, बेशक इस परवाज के उसूल में ईमान वालों के लिए निशानियां हैं। وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. اور اللہ نے تمہارے لیے تمہارے گھروں کو مستقل سکونت کی جگہ بنایا और तुम्हारे लिए चौपायों की खालों से आरजी घर यानी खैमे बनाए जिन्हें तुम अपने सफर के वक्त और दौरान सफर मंजिलों पर अपने ठहरने के वक्त हल्का फुल्का पाते हो, और उसी अल्लाह ने तुम्हारे लिए भेड़ों और दुम्बों की ऊन और ऊँटों की पश्म और बकरियों के बालों से घरेलू इस्तेमाल और मईशत व तिजारत में फायदा उठाने के असबाब बनाए जो मुकर्रज़ा मुद्दत तक हैं। वल्लाहु जअल लकुम मिम्मा खलक ज़िलाला वजअल लकुम मिनल जिबाल अकनाना वजअल लकुम सराबील तक़ीकुमुल हर व सराबील तक़ीकुम बअसकुम कज़ालिका युतिम्मु निअमतहु अलैकुम लअल्लकुम तुस्लिमून। और अल्लाह ही ने तुम्हारे लिए अपनी पैदा करदा कई चीजों के साए बनाए, और उसने तुम्हारे लिए पहाड़ों में पनाह गाहें बनाई, और उसने तुम्हारे लिए कुछ ऐसे लिबास बनाए जो तुम्हें गर्मी से बचाते हैं, और कुछ ऐसे लिबास जो तुम्हें शदीद जंग में दुश्मन के वार से बचाते हैं। इस तरह अल्लाह तुम पर
अपनी नेमते किफालत और हिफाजत पूरी फरमाता है ताकि तुम उसके हुजूर सरे नियाज खम कर दो। सो अगर फिर भी वो रू गर्दानी करें तो ए नबी मुअज्जम आपके जिम्मे तो सिर्फ मेरे पैगाम और अहकाम को साफ साफ पहुंचा देना है। ये लोग अल्लाह की नेमत को पहचानते हैं फिर उसका इनकार करते हैं और इनमें से अक्सर काफिर हैं। और जिस दिन हम हर उम्मत से उसके रसूल को उसके आमाल पर गवाह बनाकर उठाएंगे फिर काफिर लोगों को कोई उज्र पेश करने की इजाजत नहीं दी जाएगी और न उस वक्त उनसे तौबा और रुजू का मुतालबा किया जाएगा। और जब जालिम लोग अजाब देख लेंगे तो ना उनसे उस अजाब की तख़फ़ीफ़ की जाएगी और ना ही उन्हें मोहलत दी जाएगी। और जब मुशरिक लोग अपने खुद साख्ता शरीकों को देखेंगे तो कहेंगे ए हमारे रब यही हमारे शरीक थे जिनकी हम तुझे छोड़कर परस्तिश करते थे। बस वो शुरका उन्हें जवाबन पैगाम भेजेंगे कि बेशक तुम झूठे हो। और ये मुशरिकीन उस दिन अल्लाह के हुजूर आजजी और फरमाबरदारी जाहिर करेंगे और उनसे वो सारा बहतान जाता रहेगा जो ये बांधा करते थे। जिन लोगों ने कुफ्र किया और दूसरों को अल्लाह की राह से रोकते रहे हम उनके अजाब पर अजाब का इजाफा करेंगे इस वजह से कि वो फसाद अंगेजी करते थे। जब हम हर उम्मत में उन्हीं में से खुद उन पर एक गवाह उठाएंगे और ए हबीब मुकर्रम हम आपको उन सब उम्मतों और पैगंबरों पर गवाह बनाकर लाएंगे और हमने आप पर वो अजीम किताब नाजिल फरमाई है जो हर चीज का बड़ा वाज़ेह बयान है और मुसलमानों के लिए हिदायत और रहमत और बिशारत है। बेशक अल्लाह हर एक के साथ अदल और एहसान का हुक्म फरमाता है और कराबतदारों को देते रहने का और बेहयाई और बुरे कामों और सरकशी और नाफरमानी से मना फरमाता है। वो तुम्हें नसीहत फरमाता है ताकि तुम खूब याद रखो। और तुम अल्लाह का अहद पूरा कर दिया करो जब तुम अहद करो और कसमों को पुख्ता कर लेने के बाद उन्हें मत तोड़ा करो हालांकि तुम अल्लाह को अपने आप पर जामिन बना चुके हो
बेशक अल्लाह खूब जानता है जो कुछ तुम करते हो। और उस औरत की तरह न हो जाओ जिसने अपना सूत मजबूत काट लेने के बाद तोड़ कर टुकड़े टुकड़े कर डाला। तुम अपनी कस्मों को अपने दरमियान फरेबकारी का जरिया बनाते हो ताकि इस तरह एक गिरोह दूसरे गिरोह से ज्यादा फायदा उठाने वाला हो जाए। बात यह है कि अल्लाह अभी तुम्हें उसी के जरिए आजमाता है और वो तुम्हारे लिए कयामत के दिन उन बातों को जरूर वाज़े फरमा देगा जिनमें तुम इख्तिलाफ किया करते थे। और अगर अल्लाह चाहता तो तुम सबको एक ही उम्मत बना देता, लेकिन वो जिसे चाहता है गुमराह ठहरा देता है और जिसे चाहता है हिदायत फरमा देता है। और तुमसे उन कामों की निस्बत जरूर पूछा जाएगा जो तुम अंजाम दिया करते थे। और तुम अपनी कस्मों को आपस में फरेबकारी का जरिया न बनाया करो वरना कदम इस्लाम पर जम जाने के बाद दड़खड़ा जाएगा। और तुम इस वजह से कि अल्लाह की राह से रोकते थे बुरे अंजाम का मजा चखोगे और तुम्हारे लिए जबरदस्त अजाब है। और अल्लाह के अहद हकीर सी कीमत यानी दुनियावी माल और दौलत की इवज मत बेच डाला करो, बेशक जो अज्र अल्लाह के पास है वो तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम इस राज को जानते हो। जो माल उजर तुम्हारे पास है फना हो जाएगा और जो अल्लाह के पास है बाकी रहने वाला है। और हम उन लोगों को जिन्होंने सब्र किया जरूर उनका अजर अता फरमाएंगे उनके अच्छे आमाल की इवज जो वो अंजाम देते रहे थे। जो कोई नेक अमल करे खाह मर्द हो या औरत जबकि वो मोमिन हो तो हम उसे जरूर पाकीजा जिंदगी के साथ जिंदा रखेंगे और उन्हें जरूर उनका अजर भी अता फरमाएंगे उन अच्छे आमाल की इवज जो वो अंजाम देते थे। तो जब आप कुरान पढ़ने लगे तो शैतान मर्दूद की वसवसा अंदाजियों से अल्लाह की पनाह मांग लिया करें। बेशक उसे उन लोगों पर कुछ भी गलबा हासिल नहीं है जो ईमान लाए और अपने रब पर तवक्कुल करते हैं। बस
उसका गलबा सिर्फ उन्हीं लोगों पर है जो उसे दोस्त बनाते हैं और जो अल्लाह के साथ शिर्क करने वाले हैं। और जब हम किसी आयत की जगह दूसरी आयत बदल देते हैं और अल्लाह ही बेहतर जानता है जो कुछ वो नाजिल फरमाता है, तो कुफार कहते हैं कि आप तो बस अपनी तरफ से घड़ने वाले हैं, बल्कि उनमें से अक्सर लोग आयतों के उतारने और बदलने की हिकमत नहीं जानते। फरमा दीजिए, इस कुरान को रूहुल कुद्स जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपके रब की तरफ से सच्चाई के साथ उतारा है ताकि ईमान वालों को साबित कदम रखे और ये मुसलमानों के लिए हिदायत और बिशारत है। बेशक हम जानते हैं कि वो कुफार और मुशरिकीन कहते हैं कि उन्हें ये कुरान महज कोई आदमी ही सिखाता है। जिस शख्स की तरफ वो बात को हक से हटाते हुए मंसूख करते हैं उसकी जुबान अजमी है और ये कुरान वाजे और रोशन अरबी जुबान में है। बेशक जो लोग अल्लाह की आयतों पर ईमान नहीं लाते, अल्लाह उन्हें हिदायत यानी सही फहमो बसीरत की तौफीक भी नहीं देता और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। बेशक झूठी इफ्तरा परदाजी भी वही लोग करते हैं जो अल्लाह की आयतों पर ईमान नहीं लाते और वही लोग झूठे हैं। जो शख्स अपने ईमान लाने के बाद कुफ्र करे सिवाय उसके जिसे इंतहाई मजबूर कर दिया गया मगर उसका दिल बदस्तूर ईमान से मुतमईन है, लेकिन हाँ वो शख्स जिसने दोबारा शरह सदर के साथ कुफ्र इख्तियार किया सो उन पर अल्लाह की तरफ से गजब है और उनके लिए जबरदस्त अजाब है। ये इस वजह से कि उन्होंने दुनियावी जिंदगी को आखिरत पर अजीज रखा और इसलिए कि अल्लाह काफिरों की कौम को हिदायत नहीं फरमाता। ये वो लोग हैं कि अल्लाह ने इनके दिलों पर और इनके कानों पर और इनकी आंखों पर मोहर लगा दी है और यही लोग ही आखिरत के अंजाम से गाफिल हैं। ये हकीकत है कि बेशक यही लोग आखिरत में खसारा उठाने वाले हैं। फिर आपका रब उन लोगों के लिए जिन्होंने आजमाइशों और तकलीफों में मुब्तला किए जाने के बाद हिजरत की यानी अल्लाह के लिए अपने वतन छोड़ दिए,
फिर जिहाद किए और परेशानियों पर सब्र किए तो ऐ हबीब मुकर्रम आपका रब उसके बाद बड़ा बख्शने वाला निहायत मेहरबान है। वो दिन याद करें जब हर शख्स महज अपनी जान की तरफ से दिफा के लिए झगड़ता हुआ हाजिर होगा और हर जान को जो कुछ उसने किया होगा उसका पूरा पूरा बदला दिया जाएगा और उन पर कोई जुल्म नहीं किया जाएगा। अल्लाह ने एक ऐसी बस्ती की मिसाल बयान फरमाई है जो बड़े अमन और इत्मीनान से आबाद थी। उसका रिज्क उसके मकीनों के पास हर तरफ से बड़ी वसत और फरागत के साथ आता था। फिर उस बस्ती वालों ने अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री की तो अल्लाह ने उसे भूख और खौफ के अजाब का लिबास पहना दिया उन आमाल के सबब से जो वो करते थे। और बेशक उनके पास उन्हीं में से एक रसूल आया तो उन्होंने उसे झुठलाया बस उन्हें अजाब ने आ पकड़ा और वो जालिम भी थे। जो हलाल और पाकीज़ा रिज़्क तुम्हें अल्लाह ने बख्शा है तुम उसमें से खाया करो और अल्लाह की नेमत का शुक्र बजा लाते रहो अगर तुम उसी की इबादत करते हो। उसने तुम पर सिर्फ मुर्दार और खून और खिंजीर का गोश्त और वो जानवर जिस पर ज़िबह करते वक्त गैरुल्लाह का नाम पुकारा गया हो हराम किया है। फिर जो शख्स हालत इज़्तिरार यानी इंतहाई मजबूरी की हालत में हो न तलब लज्जत में अहकाम इलाही से सरकशी करने वाला हो और न मजबूरी की हद से तजावुज करने वाला हो तो बेशक अल्लाह बड़ा बख्शने वाला निहायत मेहरबान है। और वो झूठ मत कहा करो जो तुम्हारी जुबानें बयान करती रहती हैं कि ये हलाल है और ये हराम है इस तरह कि तुम अल्लाह पर झूठा बोहतान बांधो। बेशक जो लोग अल्लाह पर झूठा बोहतान बांधते हैं वो कभी फला नहीं पाएंगे। फायदा थोड़ा है मगर उनके लिए अजाब बड़ा दर्दनाक है। और यहूद पर हमने वही चीजें हराम की थी जो हम पहले आपसे बयान कर चुके हैं और हमने उन पर जुल्म नहीं किया था लेकिन वो खुद अपनी जानों पर जुल्म किया करते थे।
फिर बेशक आपका रब उन लोगों के लिए जिन्होंने नादानी से गलतियां की, फिर उसके बाद तायब हो गए और अपनी हालत दुरुस्त कर ली, तो बेशक आपका रब उसके बाद बड़ा बख्शने वाला निहायत मेहरबान है। बेशक इब्राहीम अलैहिस्सलाम तन्हा ज़ात में एक उम्मत थे, अल्लाह के बड़े फरमा बरदार थे, हर बातिल से किनारा कश, सिर्फ उसी की तरफ यकसू थे और मुशरिकों में से न थे। उस अल्लाह की नेमतों पर शाकिर थे, अल्लाह ने उन्हें चुन कर अपनी बारगाह में खास बरगुजीदा बना लिया और उन्हें सीधी राह की तरफ हिदायत फरमा दी। और हमने उसे दुनिया में भी भलाई अता फरमाई और बेशक वो आखिरत में भी सालहीन में से होंगे। फिर ए हबीब मुकर्रम, हमने आपकी तरफ वही भेजी कि आप इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन की पैरवी करें जो हर बातिल से जुदा थे और वो मुशरिकों में से न थे। हफ्ते का दिन सिर्फ उन्हीं लोगों पर मुकर्रर किया गया था जिन्होंने इसमें इख्तलाफ किया, और बेशक आपका रब कयामत के दिन उनके दरमियान उन बातों का फैसला फरमा देगा जिनमें वो इख्तलाफ किया करते थे। ऐ रसूल मुअज्जम, आप अपने रब की राह की तरफ हिकमत और उम्दा नसीहत के साथ बुलाइए और उनसे बहस भी ऐसे अंदाज से कीजिए जो निहायत हसीन हो, बेशक आपका रब उस शख्स को भी खूब जानता है जो उसकी राह से भटक गया और वो हिदायत याफ्ता लोगों को भी खूब जानता है। और अगर तुम सजा देना चाहो तो इतनी ही सजा दो जिस कदर तकलीफ तुम्हें दी गई थी, और अगर तुम सब्र करो तो यकीनन वो सब्र करने वालों के लिए बेहतर है। और ए हबीब मुकर्रम, सब्र कीजिए और आपका सब्र करना अल्लाह ही के साथ है, और आप उनकी सरकशी पर दंजीदा खातिर न हुआ करें और आप उनकी फरेब कारियों से अपने कुशादा सीने में तंगी भी महसूस न किया करें। बेशक अल्लाह उन लोगों को अपनी माइयत खास से नवाजता है जो साहिबान तकवा हों और वो लोग जो साहिबान एहसान भी हों।